वेलकम बैक एंड आई एम मेजर सेटबैक टू द न्यूली कॉन्स्टिट्यूटेड श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी अ फुल बेंच ऑफ द पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट टुडे क्वैश द नोटिफिकेशन इश्यूड बाय द यूनियन गवर्नमेंट ऑन अक्टूबर 8, 2003 बारिंग सहजदारी सिक्स फ्रॉम वोटिंग. Quashing the notification issued in October 2003, the full bench of the Punjab and Haryana High Court headed by Justice Suryakant held that the notification did not meet the degree of diligence or application of mind as expected from the executive while taking a policy decision of far-reaching consequences. The bench ruled that the right to vote conferred on a class or category of people subject to their possession of qualification laid down in sections 49 and 92 is an integral part of legislative policy of the Sikh Gurdwara Act, and it being the legal right cannot be taken away except by a competent legislature itself. A delegate has no authority to take a decision in this regard contrary to the essential legislative policy of the statute. The petitioners, Sahajdari Sikh Federation and two others, had challenged the notification, stating that a right given by a statute could not be withdrawn through a notification. Later, the Federation also sought a stay on SDPC elections, but the bench had held that elections could not be stayed, but these would be subject to the outcome of the petition on the issue. Later, the Supreme Court, hearing a petition on the issue, also gave the same ruling. It was challenged in 2003. And an illegally elected body was functioning for full 5 years in the last term. The court must sit up and decide that such important issues which affect the people at large are decided expeditiously so that illegality doesn't count go for long where people in general are involved. The counsel of the petitioners, Ashwani Chopra, stated that the SDPC elections would also be held afresh after preparation of new rolls that would include Sahajdari voters. देखो इन नटशेल डिसीजन ये है भी ऑनरेबल फुल बेंच ने कहा है जो रिट पिटीशन जिसमें नोटिफिकेशन 2003 की चैलेंज हुई थी वो रिट अलाउ हो गई है नोटिफिकेशन क्वाश हो गई है इसका इफेक्ट ये है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी कहा था जो रिट है सब जो इलेक्शंस हैं दैट विल बी सब्जेक्ट टू द डिसीजन ऑफ द रिट पिटीशन सो इस लाइट में मोमेंट रिट पिटीशन इज अलाउड द इलेक्शंस ऑटोमेटिकली गो द इलेक्शन हैव टू बी रिकंडक्टेड आफ्टर परमिटिंग द सहजदारी जब सहजदारी सिक्स को भी इसके बीच में शामिल करना पड़ेगा नई वोटर लिस्ट बनेगी अगर उनको ऑलरेडी एक्सक्लूड किया हुआ है. Dr. Paramjit Singh Ranu, the president of the federation, meanwhile has welcomed the decision. ये जो notification के जरिए 8 अक्टूबर 2003 को जो ये notification हुआ था act में कि सहजदारी सिखों को वोट अधिकार नहीं होगा SGPC में उसे challenge किया था और ये 9 साल की हमारी लड़ाई और लोगों का आशीर्वाद भगवान की कृपा गुरु की कृपा बाबे नानक जी का आशीर्वाद सदका आज मानयोग अदालत ने ये फैसला दे दिया है कि सिख पंथ एक है इसमें कोई विभाजन नहीं है सहजदारी सिखों का वोट अधिकार बहाल हो गया है और वो नोटिफिकेशन जो है वो रद्द कर दिया गया है जिससे SGPC का जो हाल ही में चुनाव हुआ है वो भी रद्द माना जाता है. The bench, however, in its judgment clarified that bench had not made any observation or expressed views as to who constitutes a Sikh and or Sahajdari Sikh. Thus, the issue decided by the bench were purely legal in nature. With camera person Arun Sharma and Sanjay Mehta, this is Shelly Trishi for DNIT News. And reactions have started coming in from various quarters on the High Court ruling, both from those opposed to Chief Minister Prakash Singh Badal and those who are with him. Let's listen in. SGPC da stand bilkul ohi hai jis issue te assi pehla केस फाइट किया पर जो एक्चुअल है पोजीशन कोई वो उदों बाद ही कोर्ट की जजमेंट तो बाद अजे तो बाकी दोवें पासियां कोल एक रेमडी जिहड़ी सुप्रीम कोर्ट की बची हुई है तो वह भी बाकी है. ये प्रकाश सिंह बादल दियां कौम मारू नीतियां का सिट्टा जिहड़ा लापरवाही तो खास करके अपने स्वार्थ लई सोचना NDA सरकार का नोटिफिकेशन जारी करना उन्हों संविधानक रूप ना देना ਉਹਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਐਕਟ ਲਈ ਲੋਕ ਸਭਾ ਤੋਂ ਪਾਸ ਨਾ ਕਰਾਉਣਾ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਸਨੇ ਆਪਣੇ ਸਵਾਰਥ ਲਈ ਇਹ ਅਣਗਹਿਲੀ ਕੀਤੀ ਜਾਣਬੁੱਝ ਕੇ ਜਿਹਦਾ ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਨਮੋਸ਼ੀ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਜੇ ਨਿਆਂਪਾਲਿਕਾ ਦੀ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਹਸਤੀ ਹੈ ਅਲੱਗ ਸੈਪਰੇਟ ਹਸਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੁਬਾਰਾ ਹੋਣਗੇ.
उन्होंने सिर्फ वोटर की नोटिफिकेशन क्वैश किया है। जो नवे इलेक्शन होया और जो नवा हाउस कॉन्स्टिट्यूट करने की जो नोटिफिकेशन हुई है उन्होंने रद्द नहीं किया है और वो बारे हाई कोर्ट ने कोई गल नहीं कही। जो इलेक्शन हो गए, इलेक्शन तो बाद नवा हाउस बन गया और वो स्पेसिफिकली नोटिफिकेशन हो गई, जिनी देर वह नवे हाउस की नोटिफिकेशन रद्द नहीं होंगी उन्नी देर नवा हाउस चलेगा। एस जी पी सी को होने अधिकार आ कि एस जी पी सी सुप्रीम कोर्ट के इस हाई कोर्ट की जजमेंट चैलेंज कर सकती है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने स्टे दे दी फिर तो उत्थे सारा कुछ ठप हो गया, पर अगर सुप्रीम कोर्ट तो स्टे नहीं भी मिलती फिर भी जिनी देर तक हाई कोर्ट का अगे फैसला स्पेसिफिकली इस नोटिफिकेशन रद्द करने का नहीं आता उन्नी देर तक हाउस उत्ते कोई इफेक्ट नहीं होएगा और यह हाउस चलता रहेगा। And to discuss the issue, we are now joined in the studios by Manjeet Singh Khera, senior advocate and an advocate for the petitioner, Hardeep Singh, member of the SGPC, P.S. Ranu, president of the Sahajdhari Sikh Federation, and Gurpreet Singh of the Institute of Sikh Studies. Thoda discussion bahut bahut swagat hai. Khera sahab, main tade to shuru karda kyunki tusi petitioner nu represent kar rahe si. So, haal di kadi vich te ek tarike di tade vaste jitya. Par je Supreme Court ne inu uphold na kita, je unhan ne stay karta, तो फिर गल तो उत्थे रहेगी जिवें वो फुलका साहब कह रहे भी गल तो उत्थे ठप हो जानी। फिर दे वी कांट स्पेकुलेट हाँ जी कि सुप्रीम कोर्ट स्टे करेगी नहीं करेगी, बट इट लुक्स वेरी डिफिकल्ट दैट सुप्रीम कोर्ट विल स्टे ए जजमेंट विच सेज इट इज़ ओन द लेजिस्लेचर दैट कैन लेजिस्लेट अमेंडमेंट्स इन ए स्टैचूट एंड दे कांट कम अबाउट थ्रू ए नोटिफिकेशन इशूड बाई अ ब्यूरोक्रैट। पर खैर साहब जरा हाईकोर्ट का हाईकोर्ट की जजमेंट है जी उन्हें तुहाडा स्टैंड जो एक तरीके का सिर्फ पार्शली विंडीकेट किया, उन्होंने ये तो जरूर किया वा कि जी नोटिफिकेशन 2003 की सी मिसडायरेक्टेड सी मिसकनसीव्ड सी, पर उन्होंने कहा कि कोई बेईमानी नहीं सी, देयर वाज नो मैलिफाइड, और उन्होंने यह भी कहा कि इट वॉज नॉट ए कलरेबल एक्सरसाइज ऑफ पावर, मतलब कोई पावर का दुरुपयोग नहीं सी। साडा मैलिफाइडी का एलिगेशन ही नहीं सी, वी वर आर्ग्यूइंग दैट दिस इज against the provisions of the constitution. Legislative function cannot be exercised by a delegatee, and in a reorganization act the enabling provisions only allowed technical changes, not substantive changes. This was a substantive change when a section of people was denied the right to vote, rightly or wrongly. Ji Hardeep ji, tada is high court judgment utte ki nazariya, tan lagda ki e akali dal waste ek bahut vadda takka va? सब तो पहली चीज़ तो यह है कि जदों जो अज का यह डिसीजन है ये पूरी चोन के उत्ते मैंबरस के उत्ते पूरे पंजाब के सिख सिखा के उत्ते या पूरी सिख कम्यूनिटी लई एक बड़ा वड्डा झटका है, और इसका कारण सब तो वड्डा लग रहा है एस जी पी सी की अनगहली, इस तो असी दौड़ नहीं सकते हैं। और उस वक्त जो 2003 च नोटिफिकेशन हुई है उस वक्त NDA की सरकार सी, एस जी पी सी के भाईवाल उत्थे सन, आप जो है अकाली दल के MPs उसका हिस्सा सन, क्यों नहीं इसनों उस वक्त पार्लीमेंट लिया गया। और जो हुण दी भी गल कहीए तो अज की भी जिहड़ा साडा स्टैंड है वह केवल तो केवल राजसी पक्ष तो है, पर दूसरी गल एक है कि जिहड़ा डिसीजन अज जिहड़ा कोर्ट तो आया है उस विच सहजधारी बारे कुछ भी नहीं उन्होंने कहा, कौन सहजधारी है, कि एक गैर केसाधारी नूं वोटिंग राइट होना चाहिए या नहीं, इस बारे उन्होंने बिल्कुल गल ठीक है। आप इस मुद्दे पर हुणे आउने आ, पहली गल तो यह आ कि तुहानूं लगता कि 2003 दे विच उदों चाहिए सी अकाली दल नूं और भाजपा सरकार नूं कि वह पार्लीमेंट दे विच अमेंडमेंट लिआउंदे? सर्टनली इस तो बिना जिहड़ा है मैं समझदा कि वो जिहड़ी हाफ हर्टेड एफर्ट सी। दूसरा तुसीं कहा कि ये बेसिकली कोई वड्डी सैटबैक इहो जी नहीं हैगी, पर तुहानूं नहीं लगता कि जिहड़ी एस जी पी सी चोणां वा जिहड़ियां हुणे हो के आए आ? नहीं, सर्टनली है ते, जी एक तो बहुत वड्डी सैटबैक है मैं तो कह रहा। और देखो एक कोर्ट के पार्ट से भी वेखन वाली गल है कि 10 साल एक पटीशन के उत्ते जिस दे 2-3 हिस्से सन कि वैदर सहधारी वोटिंग राइट होना चाहिए कि नहीं, सहधारी सिख है या नहीं, ये पक्ष सीगा। तो दूसरा सी कि एक नोटिफिकेशन जी दे राही ये तब्दीली की गई है वैदर वो है या नहीं। 10 साल इस मुद्दे के उत्ते बैठे रहना
तो उस तो बाद कोर्ट के वलों जो मंग की जानी कि इलैक्शन तो पहला इसनों डिसाइड करो उस वक्त भी कोर्ट से बिल्कुल कोर्ट ने एक कानूनी मुद्दा जरा वा मायूसी ले।